समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? कहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं, नहीं, गजब बेइज्जती है। रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ। अच्छा ठीक है। बड़ा हरामी हो बेटा। नो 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 नो। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे हैं हम। बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। उसके धंधे के बारे में शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया।